खर्राटे लेते हो, दूसरे को सोने नहीं देते, पूरी नींद खराब कर देते हो। ठहर जाओ, तुम्हारा कुछ तो इंतजाम करना पड़ेगा। घर में इतने ज्यादा मच्छर हो गए कि क्या बताऊं। एक कान में मच्छर भुनभुनाते रहते हैं, दूसरे कान में पापा जी खर्राटे लेते हैं। मैं तो इन दोनों से परेशान हो गया हूँ। रुको, अभी आपको मजा चखाता हूँ। अरे दैया रे दैया रे, अरे बाप रे, ये क्या है? जान ही निकाल दी। क्यों, कैसी रही? दूसरों की नींद खराब करके आपको बड़ा मजा आता है?